हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग, जय स्वामीनारायण ऑल ऑफ यू. वेलकम टू क्लास 3 इन आत्मीय ग्रीन स्कूल. माय नेम इज प्राजक्ता एंड आई एम योर मैथ्स टीचर. सो नाउ लेट्स वी विल स्टार्ट लेसन नंबर 8, फ्रैक्शन. बट बिफोर स्टार्टिंग अवर टूडेज टॉपिक, फर्स्ट वी विल सी व्हाट यू हैड लर्न अवर लास्ट क्लासेस. सो नाउ ऑल ऑफ यू लुक एट इन योर टेक्स्ट बुक. फर्स्ट वी विल सी व्हाट यू हैड लर्न अवर लास्ट क्लासेस. So what you had learned our last class, first you had learned about the half. What is the half? When something is divided into the equally two parts, from the two parts, one part is called half. And half is read by 1 by 2 and it is read by 1 by 2. Then quarter. Quarter means when something is divided into the four parts. From the four parts, we had taken one part, means one part is called a quarter. What is called quarter? Then 2/4 and 3/4. 2/4 and 3/4 means when something is divided into the equally four part. From the four parts, we had taken the two parts, means there is the 2/4 and we had taken the three parts. Otherwise, we had shaded the three parts, means there is coming fraction 3/4. So this is quarter. Then 1/8. 1/8 means when something is divided into the equally 8 parts, from the 8 parts, 1 part is shaded, so 1/8, 2 parts shaded, so 2/8, 3 parts shaded, so 3/8, and 4 parts is shaded, so 4/8. Here is coming like that fraction. Then other fraction. Now look at here, that circle is divided into the 3 parts. From the 3 parts, 1 part we are shaded, means fraction is coming 1/3. 1/3, otherwise we will say 1/3. Then now look at here, that circle is divided into the 6 part. From the 6 part we are shaded 1 part, so fraction is coming 1/6. Now there have 3 circle. First circle is divided into the 5 parts, second also divided into the 5 parts, and third also divided into 5 parts. From the 5 parts, 1 part is shaded, so fraction is coming 1/5. From the 5 parts, 2 parts shaded, so fraction is coming 2/5. Then from the 5 parts, 3 parts is shaded, so fraction is coming 3/5. Then when we are something is divided into the 7 parts, from the 7 parts, we are shaded 1 part, so fraction is coming 1/7. 2 parts shaded, so fraction is coming 2/7. Then numerator and denominator. Now 4 divided by 11. 4/11, other 4 divided by 11. From the 11 parts, we are shaded the 4 parts. We are writing in the denominator how many parts we are divided into the 4. Denominator में हम क्या लिखते हैं, कितने parts किए हैं किसी whole के. और numerator में क्या लिखते हैं, जितने parts हमने taken किए हैं, shaded किए हम numerator में लिखते हैं. So, हमारा numerator क्या है, 4 है और denominator 11 है. Numerator में हमने कितने parts, हमने एक whole लिया है, देखो यहाँ पे हमने होल लिया है, उसके हमने 11 पार्ट्स किए, 11 पार्ट्स में से 4 पार्ट्स को शेडेड किया, तो वो हमने न्यूमरेटर में लिख दिया है और जितने पार्ट्स हमने किए वो हमने डिनोमेटर में लिख दिया. सो देन आफ्टर वी हैड लर्न एक्सरसाइज 8.5, देन फ्रैक्शन ऑन अ गिवन प्लेन. हियर गिविंग सम लेंथ. नाउ लुक एट हियर, हियर वन लेंथ गिविंग फ्रॉम ए टू बी. फ्रॉम A to B, how many parts it divide? 1, 2, 3, 4. 4 parts divide. From the 4 parts, we are shaded 1 length. So, that length name is giving AC. So, that's why we will write AC divided by AB equal to 1 divided by 4. AB हमने पूरा जो denominator में पूरा जितना part से उतना लिख दिया है. AB पूरा किया है, हमारा नाम AB है. AB के कितने parts से? 4 parts से. तो AB के सामने 4 लिख दिया है. और एसी हमारा 1 पार्ट से, 1 पार्ट हमने शेडेड किया, तो यहाँ पे 1 लिख दिया, तो हमारा फ्रैक्शन क्या आ गया, 1/4. एसी डिवाइडेड बाय एबी, अदरवाइज एसी बाय एबी इक्वल टू 1/4. 4 पार्ट्स में से 1 पार्ट्स को हमने शेडेड किया. देन आफ्टर वी हैड लर्न द फ्रैक्शन वॉल. इन द फ्रैक्शन वॉल वी हैड लर्न व्हेन द डिनोमेटर इज इंक्रीज. जब क्या होता है, डिनोमेटर इंक्रीज होता है, मतलब डिनोमेटर का नंबर बढ़ता जाता है, वैसे वैसे वो जो हमारी वॉल कैसी दिख रही है, स्मॉल दिख रही है. इसलिए हम ऐसे बोल सकते हैं, जब डिनोमेटर का नंबर इंक्रीज होता है तब तब वो नंबर कैसे होता जाता है, छोटा हो जाता है. देखो
अगर 1 by 2 और 1 by 5 की वॉल देखेंगे तो 5 तो 2 से बड़ा है, लेकिन 1 by 2 और 1 by 5 की अगर हम वॉल देखेंगे तो छोटी कौन सी है, 1 by 5। तो ऐसे हम बोल सकते हैं कि 1 by 2 इज़ लेस दैन 1 by 5, 1 by 2 से छोटा क्या है, 1 by 5, ऐसे हम बोल सकते हैं। ओके, अगर दोनों का डिनोमेटर अलग अलग है, अगर डिनोमेटर दोनों का सेम है, यहाँ पे देखो इस एग्जांपल में 3 by 4 थे, 1 by 4 है, दोनों का डिनोमेटर सेम है, अगर डिनोमेटर सेम है उस समय जो भी बड़ा नंबर है वो क्या होगा, बड़ा ही नंबर होगा। मतलब यहाँ पे देखो हमने फर्स्ट यहाँ पे 3 parts कलर किए, यहाँ पे 1 part कलर किया है, ठीक है, तो कौन से पार्ट्स को ज़्यादा कलर किया है, 3 parts को हमने ज़्यादा कलर किया है, मतलब 3 by 4th ये क्या है, 3 by 4th ये ग्रेटर देन है 1 by 2 से, 3 by 4 ये ग्रेटर है 1 by 2 से। सो जब डिनोमेटर सेम होता है तब, देन आफ्टर वी हैड लर्न एक्सरसाइज 8.7, देन आफ्टर वी हैड लर्न द फ्रैक्शन ऑफ द कलेक्शन। सो यहाँ पे देखो फ्रैक्शन ऑफ द कलेक्शन में हमने क्या पढ़ा था, 1 by 2 ऑफ द 12, हमें जो 12 है उसके हमें 1/3 पार्ट करना है, कितना पार्ट्स करना है, 1/3 करना है, मतलब 12 बॉल से उसको हमें 3 parts में डिवाइड करना है। तो हम क्या करते हैं, एक तो हम ऑफ को निकाल के वहाँ पे मल्टीप्लिकेशन का साइन करके कर सकते हैं, नहीं तो डायरेक्ट हम क्या करेंगे, 12 को 3 के साथ डिवाइड करेंगे। अगर हम 12 को 3 के साथ डिवाइड करेंगे, 12 को हमने 3 के साथ डिवाइड किया है तो हमें आंसर कितना मिल गया, 4, मतलब 1 इसमें कितने बॉल्स आ रहे हैं, 4 bars, कितने बॉल्स आ रहे हैं, 4 balls आ रहे हैं 1 parts में, उसके कितने पार्ट्स किए हमने, 1, 2, 3 parts किए, और 1 इसमें कितने बॉल्स आ रहे हैं, 4 balls आ रहे। सो दिस वी हैड लर्न, देन एक्सरसाइज 8.8 आल्सो वी हैड लर्न, देन एडिशन इन द फ्रैक्शन, लाइक फ्रैक्शन मतलब क्या होता है, जिसका डिनोमेटर सेम होता है सभी का, मतलब यहाँ पे देखो 1 divided by 7 है और 4 divided by 7 है, दोनों का डिनोमेटर सेम है, मतलब ये क्या है, लाइक फ्रैक्शन है। अगर यहाँ पे 1 divided by 6 होता, अदरवाइज कोई भी नंबर होता, और यहाँ पे 4 divided by 7 होता, तो ये लाइक फ्रैक्शन नहीं होता, उसके लिए अलग मेथड होती है। ओके, तो दोनों का डिनोमेटर सेम है, जब दोनों का डिनोमेटर सेम होता है तब हम क्या करते हैं, एडिशन करते समय डिनोमेटर को हम 1 time लिखते हैं और जो भी न्यूमरेटर में नंबर है उसको ऐड करेंगे। डिनोमेटर में क्या है, 7 है, अभी हम 1 और 4 को ऐड कर देंगे तो क्या आ जाएगा, 5 divided by 7 हमारा आंसर आ जाएगा। डिनोमेटर को हम 1 time ही लिखते हैं, सिर्फ न्यूमरेटर में जो नंबर है उसको हम ऐड करते, मतलब यहाँ पे देखो 1 लेन दिया है, ठीक है, फर्स्ट इसको येलो कलर किया है, देन इसमें ब्लू कलर किया है, लेकिन टोटल कितने पार्ट्स है इसके, 7 parts है। अगर हम दोनों को काउंट करेंगे मिला के दोनों कलर को तो कितना होगा, 1, 2, 3, 4, 5 होगा, लेकिन लेंथ क्या है, सेम ही है। तो ये एडिशन था, देन आफ्टर वी हैड लर्न द सब्ट्रैक्शन, सब्ट्रैक्शन भी एडिशन की तरह है, सिर्फ हम ऐड करते हैं उसके जगह पे हम सब्ट्रैक्ट करते हैं। अगर डिनोमेटर दोनों का सेम है, क्या है, डिनोमेटर सेम है, तो हम क्या करते हैं, डिनोमेटर को एज इट इज़ लिख देखते हैं और हम न्यूमरेटर में क्या करते हैं, सब्ट्रैक्शन करते हैं, मतलब 5 divided by 9 है माइनस 2 divided by 9 है, हम 9 को 1 time लिख देंगे और फिर क्या करेंगे, 5 में से 2 को हम माइनस कर देंगे, तो हमें आंसर कितना मिल गया, 3 divided by 9। सो दिस इज अवर एक्सरसाइज 8.10, दिस वी हैड डन अवर लास्ट क्लास, नाउ अवर टूडेज टॉपिक एक्सरसाइज 8.11 स्टोरीज नम ऑन द फ्रैक्शन। ओके, ये हम अभी सॉल्व करेंगे, सानू लुक एट हियर क्वेश्चन नंबर 1, मोहन गॉट 2 by 6 ऑफ चॉकलेट एंड रीता गॉट 3 by 6 हु गॉट मोर चॉकलेट। मोहन को कितने चॉकलेट मिल गए, 2 by 6, और रीता को कितना मिल गया, 3 by 6। अभी देखो दोनों का डिनोमेटर सेम है तो किसको ज़्यादा, मतलब 6 chocolate होगी, 6 chocolates में से मोहन को 2 chocolate मिली है और रीता को 3 chocolate मिल गई,
तो मोहन और रीता में से किसको ज़्यादा चॉकलेट मिल गई? 3/6। दोनों का डिनोमेटर सेम है, जब डिनोमेटर सेम होता है तब जो भी बड़ा नंबर है वही नंबर आता है। तो मोहन और रीता दोनों में से सबसे ज़्यादा चॉकलेट किसको मिल गई ही? रीता को मोर चॉकलेट मिल गई। देखो हम यहाँ पे लिखा है मैंने, मोहन गॉट चॉकलेट इक्वल टू, मोहन को कितनी चॉकलेट मिल गई? 2/6। रीता गॉट रीता गॉट चॉकलेट इक्वल टू, रीता को कितनी मिल गई? 3/6। सो गॉट मोर चॉकलेट, किसको मोर चॉकलेट मिल गई ही? रीता। किसको मोर चॉकलेट मिल गई? रीता। रीता को कितनी चॉकलेट मिल गई? 3/6। मोर चॉकलेट किसको मिल गई ही? रीता को। 3/6 चॉकलेट रीता को मिल गई। सो दिस इज एग्जाम्पल नंबर 1। नाउ एग्जाम्पल नंबर 2। हरी स्पेंड 3/4 ऑफ हिज पॉकेट मनी ऑन संडे एंड 1/4 ऑफ हिज पॉकेट मनी ऑन द मंडे, ऑन विच डे ही स्पेंड मोर। हरी है, हरी क्या करता है? उसको पॉकेट मनी मिलते हैं, पॉकेट मनी में से मतलब समझ लो कि उसको 4 रुपीज़ मिलते हैं पॉकेट मनी में। कितने मिलते हैं? 4 रुपीज़ मिलते हैं। उसमें से वो क्या करता है? 3 रुपीज़ स्पेंड करता है, 3 रुपीज़ स्पेंड करता है मतलब जमा करके रखते हैं संडे को, और 1/4 ऑफ पॉकेट मनी ऑन मंडे, और मनी मंडे को उसको कितने मिलते हैं? 4 रुपीज़ मिलते हैं। उसमें से 1 रुपीज़ वो स्पेंड करके रखता है मतलब रख देता है। सो ऑन विच डे ही स्पेंड मोर, कौन से डे उसको ज़्यादा मनी वो स्पेंड करता है? दोनों डेज उसको कितने पैसे मिल रहे हैं? 4 रुपीज़ मिल रहे हैं, मतलब दोनों का डिनोमेटर सेम है, ठीक है। सो वो संडे को 3 रुपीज़ वो स्पेंड करता है और मंडे को 1 रुपीज़ स्पेंड करता है, तो कौन से डेज वो ज़्यादा मनी स्पेंड करता है? मंडे को। कितना करता है वो? 3/4 करता है, 3/4। हरी स्पेंड पॉकेट मनी ऑन संडे, संडे को वो कितना पैसे रखता है? 3/4 रखता है मतलब 4 रुपीज़ में से 3 पैसे वो स्पेंड करता है। हरी स्पेंड पॉकेट मनी ऑन मंडे, मंडे को कितना करता है? 1/4 मतलब 4 में से 1 पैसे वो क्या करता है? स्पेंड करता है। ही स्पेंड मोर मनी, कौन से डे वो ज़्यादा स्पेंड करता है मनी? संडे। संडे को वो कितना मनी स्पेंड कर रहा है? 3/4। कौन से डे वो ज़्यादा पैसे स्पेंड कर रहा है? मंडे को। 3/4 मनी वो स्पेंड करता है। सो दिस इज एग्जाम्पल नंबर 2। नाउ लुक एट एग्जाम्पल नंबर 3। माय फादर गेव मी 1/6 ऑफ चॉकलेट एंड ही गेव 2/6 ऑफ चॉकलेट माय सिस्टर, डिड वी गेट इक्वल पोर्शन ऑफ चॉकलेट? क्या बोल रहे हैं? माय फादर गेव मी, मेरे फादर ने क्या किया है? उनके पास 6 चॉकलेट है। कितनी चॉकलेट है? 6 चॉकलेट है। उसमें से 1/6 मतलब 1 चॉकलेट मुझे दिया है एंड 2/6 चॉकलेट मेरे सिस्टर को दिया है, तो हमें इक्वल पोर्शन चॉकलेट मिला है? दोनों को सेम चॉकलेट मिला है? नहीं मिला है। वी डिड नॉट गेट इक्वल चॉकलेट। तो हम क्या लिखेंगे? लुक एट हियर, माय फादर गेव मी चॉकलेट, मेरे फादर ने मुझे कितनी चॉकलेट दी है? 1/6 मतलब 6 चॉकलेट में से 1 चॉकलेट मुझे दिया है। माय फादर गेव चॉकलेट टू माय सिस्टर, मेरे सिस्टर को कितना दिया है? 2/6 मतलब 6 चॉकलेट में से 2 चॉकलेट दिया है, तो दोनों को इक्वल पोर्शन मिला है क्या? नहीं, क्योंकि आपको कितना मिल गया है? 1 चॉकलेट मिल गया है और आपकी सिस्टर को 2 चॉकलेट मिल गया है, तो इक्वल चॉकलेट मिल गया है क्या? नहीं। तो आंसर क्या आएगा? नो, वी डिड नॉट, वी डिड नॉट गेट इक्वल पोर्शन ऑफ चॉकलेट।
नो वी डिड नॉट गेट इक्वल पोर्शन ऑफ चॉकलेट, क्योंकि आपको कितना मिल गया है 1/6 मिल गया है और आपके सिस्टर को कितना मिल गया है 2/6 मिल गया है, तो ये इक्वल होगा क्या? नहीं होगा, क्योंकि 2 बड़ा है, आपके सिस्टर को ज़्यादा चॉकलेट मिला है। तो इसका आंसर कहता है नो वी डिड नॉट गेट इक्वल पोर्शन ऑफ चॉकलेट, हमें इक्वल पोर्शन ऑफ चॉकलेट नहीं मिला है। सो दिस इज क्वेश्चन नंबर 3। नाउ लुक एट क्वेश्चन नंबर 4। आई स्टडी इन क्लास 3। आई स्टडी इन क्लास 3। इन माई फैमिली देयर आर 4 पीपल्स। मेरे फैमिली में कितने पीपल्स है? 4 पीपल्स है। माई पेरेंट्स, मी एंड माई लिटल सिस्टर। कौन कौन है? एक तो मेरे पेरेंट्स है। पेरेंट्स बोलेंगे तो मम्मी पापा कितने हो गए? 2 लोग हो गए, ठीक है। और मैं और मेरी एक छोटी सी सिस्टर है। व्हाट फ्रैक्शन ऑफ माई फैमिली आर, तो मेरा फैमिली का फ्रैक्शन क्या है? सो नाउ लुक एट हियर। माय फैमिली पीपल, फैमिली में कितने लोग हैं? 4 है। कौन 4? एक तो पेरेंट्स और दूसरे मैं और मेरी सिस्टर। कितने हो गए? 4 हो गए। तो हमने फैमिली पीपल्स इक्वल टू कितने लिख दिया है? 4। ओके, पेरेंट्स कितने हैं? 2 है। कितने हैं? 2 है। और चिल्ड्रन में कितने हैं? 2 है। एक तो आप और आपकी सिस्टर, लिटिल सिस्टर। तो हमें क्या निकालना है? फैमिली का फ्रैक्शन निकालना है, मतलब फ्रैक्शन ऑफ फैमिली आर चिल्ड्रन, चिल्ड्रन और फैमिली का फ्रैक्शन है। तो हम डिनोमिनेटर में क्या लिखेंगे? टोटल नंबर्स ऑफ कितने फैमिली मेंबर्स है? कितने मेंबर्स है? 4। टोटल नंबर्स ऑफ कितने फैमिली मेंबर्स है? 4 है। हमें किसका फ्रैक्शन निकालना है? चिल्ड्रन। चिल्ड्रन कितने हैं? 2 है। तो हमारा फ्रैक्शन क्या आ जाएगा? 2/4। फ्रैक्शन ऑफ माई फैमिली आर चिल्ड्रन 2/4। टोटल नंबर्स ऑफ कितने मेंबर्स है? 4 है। उसमें से कितने चिल्ड्रन है? हमें निकालना है कि घर में कितने चिल्ड्रन्स है। तो कितने चिल्ड्रन्स आएंगे? 2 चिल्ड्रन्स आएंगे। तो टोटल नंबर्स ऑफ चिल्ड्रन कितने हैं? 2/4। नाउ ऑल ऑफ यू लुक एट क्वेश्चन नंबर 5। 6 बॉयज एंड 4 गर्ल्स आर प्लेइंग इन पार्क। हाउ मेनी बॉयज 6 बॉयज एंड 4 गर्ल्स आर प्लेइंग इन अ पार्क। व्हाट फ्रैक्शन ऑफ चिल्ड्रन प्लेइंग आर गर्ल्स। क्या पूछा है? कि पार्क में 6 बॉयज है और 4 गर्ल्स खेल रही है, ठीक है, प्ले कर रहे हैं। सो व्हाट इज द फ्रैक्शन ऑफ द चिल्ड्रन प्लेइंग आर द गर्ल्स। सो चिल्ड्रन का फ्रैक्शन क्या है पूछ रहे हैं, और गर्ल्स का फ्रैक्शन क्या है चिल्ड्रन में से। तो चिल्ड्रन में क्या आएगा? बॉयज़ और गर्ल्स को हम मिला देंगे तो क्या आएगा हमें? टोटल नंबर्स ऑफ चिल्ड्रन आएंगे। सो टोटल नंबर्स ऑफ चिल्ड्रन कितने हो जाएंगे? 10। हमें किसका फ्रैक्शन निकालना है? गर्ल्स का। गर्ल्स कितने हैं? गर्ल्स 4 है। तो हमारा फ्रैक्शन क्या आ जाएगा? 4/10। सो नाउ लुक एट हियर। देखो, बॉयज प्लेइंग इन द पार्क। बॉयज कितने हैं? 6 है। गर्ल्स प्लेइंग इन द पार्क, गर्ल्स कितने हैं? 4 है। टोटल नंबर्स ऑफ चिल्ड्रन इन द पार्क्स, कितने बच्चे हैं? हम क्या करेंगे? बॉय को गर्ल्स को मिला देंगे, बॉयज प्लस गर्ल्स, बॉयज प्लस गर्ल्स कितने हैं? कितने बॉयज हैं? टोटल नंबर्स ऑफ 6 और गर्ल्स कितने हैं? 4। अभी कितने हो गए? 10 हो गए। बॉयज़ और गर्ल्स को मिला देंगे तो टोटल चिल्ड्रन आ जाएंगे। टोटल नंबर्स ऑफ कितने चिल्ड्रन से? हमारे 10 चिल्ड्रन से। अभी हमें फ्रैक्शन निकालना है। फ्रैक्शन ऑफ चिल्ड्रन प्लेइंग आर द गर्ल्स। गर्ल्स का हमें क्या निकालना है? फ्रैक्शन निकालना है, मतलब गार्डन में कितने गर्ल्स है। कितने गर्ल्स है? पहले तो हम क्या करेंगे? डिनोमिनेटर में कितने चिल्ड्रन है वो लिख देंगे। कितने चिल्ड्रन से? 10 चिल्ड्रन से। टोटल नंबर्स ऑफ 10 चिल्ड्रन से, और उसमें से गर्ल्स के नंबर कितने हैं? 4 है। तो हमारा फ्रैक्शन क्या आ जाएगा? 4/10, क्योंकि टोटल नंबर्स ऑफ कितने गर्ल्स है? टोटल नंबर्स ऑफ कितने चिल्ड्रन है? टोटल नंबर्स ऑफ 10 चिल्ड्रन है, उसमें से हमें गर्ल्स का फ्रैक्शन निकालना है। तो गर्ल्स के फ्रैक्शन के लिए हम क्या करेंगे?
टोटल नंबर ऑफ चिल्ड्रन में से गर्ल्स की क्वांटिटी लिखेंगे, गर्ल्स की कितनी क्वांटिटी है 4, सो टोटल नंबर ऑफ 10 स्टूडेंट है, सॉरी टोटल नंबर ऑफ 10 चिल्ड्रन है, उसमें से 4 चिल्ड्रन, 4 क्या है गर्ल्स है, तो फ्रैक्शन ऑफ चिल्ड्रन प्लेइंग्स आर गर्ल्स, गर्ल्स का फ्रैक्शन क्या है 4/10, सो दिस इज क्वेश्चन नंबर 5. नाउ लुक एट हियर क्वेश्चन नंबर 6. 20 चिल्ड्रन वेयर प्लेइंग इन अ पार्क, पार्क में कितने चिल्ड्रन हैं 20 चिल्ड्रन है, 1/4 ऑफ देम वेंट होम एट द 7 o'clock, उसमें से 1/4 चिल्ड्रन कितने कहाँ चले गए घर चले गए 7 o'clock, सो हाउ मेनी चिल्ड्रन वेंट, तो पार्क में से कितने चिल्ड्रन चले गए, तो हमें क्या करना पड़ेगा 1/4 मतलब क्या आता है 1/4, सो कितने चिल्ड्रन है 20 चिल्ड्रन से. चिल्ड्रंस वेयर प्लेइंग इन द पार्क, कितने चिल्ड्रन खेल रहे थे 20 चिल्ड्रन खेल रहे थे, 1/4 ऑफ देम वेंट एट द 7 o'clock, 7 o'clock को कितने चिल्ड्रन चले गए 1/4 कैसे लिखते हैं हम 1/4, 1/4 कैसे लिखते हैं 1/4 मतलब 1/4 चिल्ड्रन मतलब 20 में से 1/4 चिल्ड्रन क्या हो गए घर चले गए, सो चिल्ड्रन वेंट होम, कितने चिल्ड्रन वेंट हो गए घर में, तो हम क्या करेंगे 1/4 of 20, 20 में से 1/4 चिल्ड्रन क्या हो गए चले गए, तो हम क्या करेंगे 1/4, हम ऑफ को निकाल के क्या करते हैं मल्टीप्लिकेशन का साइन देते हैं, फिर 20/4 करेंगे, सो 20/4 करेंगे तो कितना होता है 4 1s are 4, 4 5s are 20, मतलब टोटल नंबर्स ऑफ कितने चिल्ड्रन घर में चले गए हैं कितने 20 में से कितने चिल्ड्रन वेंट हो गए 20 में से 5 चिल्ड्रन वेंट हो गए घर में, कितने हो गए 5 चिल्ड्रन वेंट हो गए, मतलब 20 में से 5 चिल्ड्रन वेंट हो गए, मतलब वहाँ पे कितने चिल्ड्रन बच गए अभी 15 चिल्ड्रन, सो चिल्ड्रन वेंट होम, कितने चिल्ड्रन वेंट हो गए घर में 5, क्या क्या हमने चिल्ड्रन वेयर प्लेइंग इन द पार्क, पार्क में कितने बच्चे खेल रहे थे 20 बच्चे खेल रहे थे, और उन्होंने क्या बोला है 7 o'clock को 1/4 चिल्ड्रन चले गए, मतलब 20 में से 1/4 20 के हमने 4 20 में से 1/4 मतलब 1/4 मतलब 4 पार्ट्स में से 1 पार्ट चले गए है, तो उसके लिए हम क्या करते जब हमारा वर्ड क्या आ गया है 1/4 आ गया, तो चिल्ड्रन वेंट होम कितने बच्चे गए 1/4 गए, 20 में से 1/4 चिल्ड्रन चले गए, तो हम क्या करेंगे 1/4 ऑफ को निकल के हम मल्टीप्लिकेशन का साइन देंगे, यहाँ पे 20 लिख देंगे, यहाँ पे 20/4 कर देंगे, 20/4 कितना होता है 5 होता है, मतलब कितने चिल्ड्रन वेंट हो गए घर में 5 चिल्ड्रन घर में वेंट हो गए 20 में से, मतलब अभी पार्क में कितने स्टूडेंट हो गए 15 स्टूडेंट पार्क में होंगे, दिस इज क्वेश्चन नंबर 6. नाउ लुक एट क्वेश्चन नंबर 7. देयर वेयर 15 फ्लावर्स इन रीताज गार्डन, रीता के गार्डन में कितने फ्लावर्स है 15 फ्लावर्स है, शी पिक्ड 1/3 ऑफ देम, मतलब 15 फ्लावर में से उसने 1/3 फ्लावर को उसने क्या किया है पिकड़ किया है, मतलब उसने निकाल लिया है डेकोरेशन फॉर हर रूम, रूम को डेकोरेट करने के लिए उसने फ्लावर निकाल लिए, सो हाउ मच फ्लावर डिड शी पिक, उसने कितने फ्लावर तोड़े है फ्लावर जो उसके गार्डन में से है, तो कितने टोटल नंबर्स ऑफ फ्लावर है 15 फ्लावर्स है, उसमें से उसने कितने तोड़े है उसने 1/3 तोड़े है, तो हम क्या करेंगे सेम यहाँ पे जो मेथड यूज की वही करेंगे, फ्लावर इन रीताज गार्डन कितने हैं 15 है, शी पिक्ड अ फ्लावर फॉर अ डेकोरेटेड हर रूम, उसने कितने फ्लावर को तोड़ा है 1/3, 15 में से 1/3 फ्लावर को उसने तोड़ा है, तो उसके पास कितने बच गए, फ्लावर डिड शी पिक कितने किए हैं 1/3 ऑफ 15,
15 में से 1/3 को उसने लिया है, तो हम क्या करेंगे, 1/3 को ऑफ को निकाल के मल्टीप्लिकेशन का साइन लिख दिया, यहाँ पे 15/3 कर दिया, ठीक है। ये 15 को 1 के साथ मल्टीप्लाई करके हमने 15/3 कर दिया, तो कितना आ जाएगा, 3 1 3 3 5 15, मतलब उसने कितने फ्लावर तोड़े हैं, 5 फ्लावर तोड़े हैं 15 में से, 1/3 उसने फ्लावर तोड़े हैं, मतलब उसने कितने फ्लावर तोड़ दिए हैं, 5 फ्लावर उसने 15 में से तोड़े हैं, तो इसका आंसर कितना आता है, 5। देन क्वेश्चन नंबर 8, अतुल रीड 1/4 ऑफ बुक ऑन द मंडे। अतुल ने क्या किए, बुक में से 1/4 पेज मंडे को पढ़ा है, 2/4 ऑफ द बुक इन द ट्यूसडे, ट्यूसडे को उसने 1/4 में से 2 पेज, मतलब 4 पेज होंगे बुक के, उसमें से मंडे को उसने 1 पेज रीड किया है और 2 पेज उसने ट्यूसडे को रीड किया है। सो व्हाट इज द फ्रैक्शन बुक डिड शी बुक रीड इन 2 डेज, तो उसने 2 डे में कितने बुक्स रीड किए, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, मंडे और ट्यूसडे दोनों दिन उसने कितने बुक्स को रीड किया है उसको ऐड करना पड़ेगा, तभी हम क्या निकाल पाएंगे, 2 डे में उसने कितने बुक्स रीड किए हैं। अतुल रीड बुक ऑन मंडे, कितना रीड किया है, 1/4। अतुल रीड बुक ऑन द ट्यूसडे, 2/4, उसने 2/4, मतलब 4 पेजेस है दोनों बुक में, एक ही बुक है, बुक में कितने पेज है, 4 पेज है, उसमें से 1 पेज उसने मंडे को पढ़ा है और दूसरे दिन उसने 2 पेज पढ़ा है, तो इसके लिए फ्रैक्शन ऑफ बुक डिड ही रीड इन द 2 डेज, 2 डेज में उसने कितने बुक्स रीड के लिए, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, दोनों डे का ऐड करना पड़ेगा, सो 1/4 + 2/4, दोनों को हम ऐड करेंगे, 1/4 और 2/4 को जब हम ऐड करते हैं, डिनोमेटर सेम है तो डिनोमेटर 1 टाइम लिखते हैं और न्यूमरेटरों में से दोनों नंबर को ऐड करते हैं, सो 1 और 2 कितना होगा, 3/4, तो उसने उसने 2 दिन कितना बुक पढ़ा है, 3/4, मतलब 4 पेज में से उसने 3 पेज उसने 2 दिन में रीड कर दिए है, सो दिस इज क्वेश्चन नंबर 8। नाउ लुक एट क्वेश्चन नंबर 9, गौरव फिनिश 7/12 ऑफ होमवर्क ऑन सैटरडे। सैटरडे में गौरव ने उसकी बुक का होमवर्क किया है, कितना होमवर्क किया है, 12 पेज थे, उसमें से 7 पेज उसने सैटरडे को किया है, एंड 3/12 ऑन द संडे, 12 पेज थे उसमें से 3 पेज उसने संडे में उसने कर लिया है होमवर्क, सो आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, व्हाट फ्रैक्शन ऑफ होमवर्क गौरव फिनिश इन द 2 डेज, तो गौरव ने 2-3 कितना होमवर्क फिनिश किया, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, दोनों को ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि हमें निकालना है कि गौरव ने 2 दिन में कितनी स्टडी की है, होमवर्क किया है, ओके। हाउ मच मोर होमवर्क डिड गौरव डू इन सैटरडे दैन ऑन संडे, संडे से ज़्यादा उसने सैटरडे को कितना होमवर्क ज़्यादा किया है वो निकालना है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमें सब्ट्रैक्शन, क्योंकि उसको हमें क्या निकालना है कि उसने संडे से ज़्यादा सैटरडे को कितना होमवर्क कंप्लीट किया है वो निकालना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्शन। सो नाउ लुक एट इन नोटबुक, फर्स्ट गौरव फिनिश ऑफ हिज होमवर्क ऑन संडे, संडे को कितना किया है उसने, 7/12 किया है, ठीक है। देन गौरव फिनिश ऑफ हिज होमवर्क ऑन संडे, सॉरी यहाँ पे सैटरडे आएगा फर्स्ट, यहाँ पे गलती से मैंने संडे लिख दिया, तो यहाँ पे क्या आएगा, सैटरडे आएगा, यहाँ पे सैटरडे आएगा। गौरव फिनिश ऑफ हिज होमवर्क ऑन सैटरडे, सैटरडे ने उसने कितना होमवर्क किया है, 7/12 किया, ठीक है। गौरव फिनिश ऑफ हिज होमवर्क ऑन द संडे, संडे को कितना किया है, 3/12 किया है।
सो हमें फर्स्ट निकालना है कि 2 दिन में उसने कितना होमवर्क किया है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सैटरडे और संडे के होमवर्क को हम ऐड करेंगे। तो क्या करेंगे, 7 / 12 प्लस 3 / 12 करेंगे। ठीक है, दोनों को ऐड करते समय डिनोमेटर सेम है तो हम न्यूमरेटर को ऐड करेंगे, तो 10 / 12। दोनों डे में उसने कितना होमवर्क कंप्लीट किया है, उसको 12 पेज होमवर्क है, उसमें से उसने 10 पेज को उसने होमवर्क कंप्लीट कर दिया है 2 दिन में। ठीक है, अभी हमें निकालना है कि उसने सैटरडे में कितना ज़्यादा होमवर्क किया है संडे से। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्शन करेंगे। तो क्या करेंगे, 7 / 12 माइनस 3 / 12। अभी हम डिनोमेटर में 12 है, 12 लिख देंगे और यहाँ पे 7 - 3 कर देंगे। 7 - 3 कितना होगा, 4 / 12। तो उसने सैटरडे के कंपैरिजन संडे के कंपैरिजन में सैटरडे को कितना ज़्यादा पेज लिख दिए उसने, 4 पेज उसने एक्स्ट्रा लिख दिए। तो उसका हमारा फ्रैक्शन कितना आ गया, 4 / 12। सो दिस इज अवर एक्सरसाइज 8.11। ओके, सो दिस वी हैड डन। सो दिस क्वेश्चन आंसर राइट इन यूअर नोटबुक। आपको कहाँ लिखना है, आपके नोटबुक में लिखना है। सो आई होप ऑल ऑफ यू नाइसली अंडरस्टूड। थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।